हरिओम। मेरा नाम सरिता, मैं योग मनसा से। जैसे कि आपने पूछा था कि खांसी के लिए कोई ऐसी रेमेडी जो घर की हो और जिससे कि बच्चों के लिए भी बहुत इजी हो उसको उस रेमेडी को करने में। तो ये मैंने बचपन से देखा है, मेरी मदर ने हमेशा यही हमें रेमेडी बताती थी। तो अगर आपके पास देसी खांड है तो आप देसी खांड यूज कर सकते हैं, या फिर आप अगर नहीं है तो चीनी यूज कर सकते हैं। मुनक्के हैं, इनको अभी मैंने भूना नहीं है, वैसे इसको आप लोहे के तवे पे हल्का सा घी डाल के या किसी भी कढ़ाई में हल्का घी डाल के इसको भूनना है। ये जरूरी है कि आपको इसको भूनना है। और मैं ज्यादातर यूज करती हूँ ये वाली हल्दी, जिसे अम्बा हल्दी बोलते हैं, क्योंकि मेडिसिनल होती है। और अगर आपके पास अम्बा हल्दी नहीं है तो आप ये वाली हल्दी भी यूज कर सकते हैं, जो नॉर्मल हल्दी होती है। तो आपको क्या करना है इसके अंदर, सबसे पहले जैसे अम्बा हल्दी मैंने इसमें ले रखी है, तो अम्बा हल्दी में चीनी या खांड जो भी है आप उसमें इसको मिक्स कर देंगे। ठीक है, उसे मिक्स करेंगे। जितना कि आपकी हल्दी होगी उतना ही आप इसके अंदर चीनी मिक्स करेंगे या खांड मिक्स करेंगे, या हल्दी है उतनी ही हल्दी उतना ही आपको चीनी या खांड मिक्स करनी है। और भुने हुए इसके अंदर आपको मुनक्के डालने हैं। तो ये आपको क्या करना है इसके साथ कि जो ये आपने सारी चीजें मिक्स करी है इस कटोरी में, आपको हल्दी, मुनक्के और चीनी या खांड जो भी आपने मिक्स करी है, इसको आपको 1 चम्मच खाना है और ऊपर से दूध पीना है। दूध आपका फीका होना चाहिए, इस चीज का ध्यान रखेंगे। दूध में कुछ भी मिक्स नहीं होगा। अगर आप कफ एंड कोल्ड में यूजली हल्दी डालकर भी अगर आप पीते हैं तो कफ और कोल्ड उससे बढ़ता है, बट अगर आप ये रेमेडी करेंगे तो आपको कफ में और कोल्ड में दोनों में आपको बहुत आराम आएगा और बॉडी के अंदर एक वार्मनेस आती है, गर्मी आती है, जैसे जिनको बहुत ठंड लगती है या ऐसे प्रॉब्लम रहती है। तो आपको 1 चम्मच ये खाना है, इसका मिक्सचर करके खाना है, और उसके बाद आपको दूध पीना है। उसके बाद फिर 1 चम्मच खाना है आपको, ये पूरा तीनों चीजों का मिक्सचर को, और ऊपर से दूध पीना है। दूध गर्म होना चाहिए, मतलब गर्म से थोड़ा ज्यादा तेज, सिप सिप करके आपको उस दूध को पीना है।